प्रकृति का एक नियम है कि प्रकृति कभी भी कहीं खाली जगह नहीं छोड़ती। जैसे ही कुछ खाली होता है प्रकृति उसको भर देती है। गड्ढा है, पानी की वर्षा हो रही है, गड्ढा भर दिया जाएगा। वैसे ही जैसे ही आपके भीतर का अहंकार खाली हुआ, मिटा, तुरंत परमात्मा उसको भर देगा। मान लीजिए आपने वैक्यूम बनाई और जैसे ही वैक्यूम में उसको मौका मिला हवा को घुसने का, तुरंत हवा प्रवेश कर जाती है आवाज के साथ। ये क्या है? ये प्रकृति का नियम है। कुछ भी खाली नहीं रखती, भर देती है। पूरा ब्रह्मांड लबालब उस शक्ति से भरा हुआ है, उस आत्मा से, उस परमात्मा से, उस ब्रह्म से लबालब भरा हुआ है। तो जिस क्षण जहां पर आपका अहंकार चला जाएगा वहां आपको साक्षात्कार हो जाएगा। चाहे इस पृथ्वी पे, चाहे चंद्रमा पे, चाहे मंगल ग्रह पे, चाहे अंतरिक्ष में, चाहे घर में, चाहे मंदिर में, मस्जिद में, गुरुद्वारों में, चर्च में, कहीं भी, इवन टॉयलेट में भी। आप ये मत समझना कि टॉयलेट कोई बहुत अपवित्र चीज हो गई तो परमात्मा वहां प्रकट नहीं हो सकता। ऐसी कोई जगह ब्रह्मांड में खाली नहीं है जहां परमात्मा प्रकट ना हो सके। क्यों? क्योंकि वो तो कण कण में व्याप्त है। हरि व्यापक सर्वत्र समाना, सर्वत्र है, समान रूप से है, कहीं भी प्रकट हो जाएगा। बस आपका होना जरूरी है और आपके भीतर का अहंकार का जाना जरूरी है। बस इधर गया और उधर आपके भीतर प्रकट हुआ। एक सेकंड के 1000वें इससे जितनी भी देरी नहीं करता। देरी हमारे यहाँ होती है लेकिन उसके दरबार में कोई देर, तुरंत काम होता है। इधर गया, इधर आया। तो जब भी सत्य का साक्षात्कार होगा, आत्मा का साक्षात्कार होगा, स्वयं को जानोगे, एक क्षण में ही जान लोगे। देर नहीं लगेगी। देर लगती है उस क्षण तक पहुंचने में कि वो क्षण कब आएगा, बस। बाकी तुरंत परमात्मा के घर देर